हेलो। हेलो, नमस्कार सर। नमस्कार जी, क्या हाल चाल है? सर ठीक हूँ। हिचकी भी ठीक है? हाँ सर, आज तो रुकी हुई है इसकी। और कल? कल और परसों तो लग गई थी। जब आपने परसों बात की थी ना, उससे आधे घंटे बाद शुरू हो गई थी। अच्छा, उसके आधे घंटे बाद शुरू हो गई थी। हाँ जी। और कल तो सर एसिड ही बना था शाम के टाइम। हाँ, वो तो मैंने कहा ना कि कभी कभी बनेगा। आपको अभी 6 महीने 1-2 महीने लगेंगे पूरी तरह ठीक होते हुए। जी ये अपने आप से ठीक होने दीजिए, कोई मेडिसिन वगैरह मत लीजिए। कुछ कोई भी जो भी आप कुछ डाइट में भी लेते हो ना, अदरक वदरक जो भी चीजें होती हैं, जी। वो सब कुछ लेने की जरूरत है। एकदम नॉर्मल डाइट लीजिए ठीक है सर। और वो दिमाग से निकाल दो। अगर आप 2 डाइट्स फॉलो करो और पानी का फ्लेक्सिबल है, मतलब पानी जी बहुत ज्यादा नहीं लेना आपको। हफ्ते में जी। एक बार ही लेना है 3-4 लीटर। उसके अलावा जो पानी है वो आप 3 गिलास लेते हो, 4 गिलास लेते हो, 6 गिलास लेते हो, अप टू जी 6-7 गिलास, 8 गिलास तक, वो आपकी मर्जी है। ठीक है सर। ठीक है, वो अपनी सिचुएशन पर। जहां आपको लगे ना कि आप मान लो 8 गिलास पी रहे हो और 8 गिलास पीने के बावजूद आपको बहुत ज्यादा प्यास लग रही है, तो इसका मतलब है जी पानी ज्यादा हुआ है, कम करना है। ठीक है सर। 8 गिलास मतलब एक रीजनेबल होता है जिसमें आपकी प्यास बुझ जानी चाहिए। सर मेरा 6 गिलास में सही हो रहा, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती, हाँ, मतलब तो छह फिर गिलास में। ठीक है, फिर 6 गिलास पीते रहो। फिर हफ्ते में एक दिन बढ़ाया करो। जिस दिन बढ़ाओगे उस दिन तकलीफ भी बढ़ेगी, एसिडिटी भी बढ़ेगी, पर वो ही तरीका है ठीक होने का। ठीक है सर। ठीक है, तो ये मत सोचिएगा कि उस दिन बढ़ती है तो आप हमेशा ही कम पियो। ठीक है सर। ओके। अच्छा। ओके सर, थैंक यू। हेलो हेलो हेलो। हाँ जी। ये बेसिकली अब आप का 3 दिन में 2 बार हो चुका है। एक दिन उस दिन थोड़ा सा रुका था और एक आज रुका हुआ है। जी। और कल हुआ था? हाँ, कल भी हुआ था, कल परसों भी। पूरा दिन हुआ था? पूरा दिन, हाँ जी। अच्छा। और आज का मतलब 5-6 घंटे हुए। और ये पिछले 15 दिन में आप कहते हैं ना 15 दिन में 1-2 दिन के लिए बंद होती है, जी। तो ये पिछली बार बंद कब हुई थी? सर पिछली बार मेरे को एक्चुअली ध्यान नहीं है। ओके, पर फिर भी हाँ अंदाजा जी। से कुछ 10 दिन हुए या 15 दिन हो गए थे? सर ये ऐसे हुई थी कोई 10-12 तारीख में बंद हुई थी शायद, मेरे अंदाजा जो है। अच्छा अच्छा, तो उससे हाँ पंद्रह जी। बीस दिन से ज्यादा हो गए थे। हाँ जी। चलिए ठीक है, देखते हैं कितने दिन बंद रहती है। ठीक है सर। ओके, थैंक यू। ओके सर, थैंक यू।